सॉरी रति सर सामने आया सामने congratulate Bharti for organizing this beautiful show and giving us a treat, a feast for the eyes. I just can't believe it after seeing the paintings that you're a self-taught artist. It really has the touch of a prop training behind it. But that is what art is all about, because art has to be instinctive. It has to come from within. And when I think of the masters of yore, maybe when paintings first started with humankind, there were no maestros or teachers to teach. It was all self-taught. And that's exactly what you have been doing. And what I really like is the ideas. There is imagination. There is also use of beautiful space, colors, form, and a beautiful balance, a sense of balance. That is very important to have, you know, that it's nothing is too much and yet it's very tender. And so once again, congratulations to you. And I would also like to congratulate Mr. Shah for being a great support behind. Oh, yes, exactly. So amazing. To be able to support and encourage the talent with the home environment and with everything, it's wonderful. That is what everyone needs. So these are the unsaid intangible supports that are the most important ones. And I would also like to within accentuate your children, because their support is also very important. So, and in absentia, I would like to congratulate and thank Vandana Agarwal for giving me this opportunity of being here and being over here and being able to enjoy such colors, such beauty, and beautiful paintings and art pieces. Thank you. And it also gave me the opportunity to meet old friends, you know, and old acquaintances. मैम के साथ पहले बहुत सारा है और याद नाम एकदम पहचान गए मेरा साथा था तो मैंने इन्वाइट हमेशा तो बहुत बहुत बधाई फिर से आप लोग सभी को बहुत सर कैन यू ऑल्सो से समथिंग ऑनरेबल चीफ गेस्ट मैम भारती जी किरण जी शाह साहब डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट आई एम फीलिंग वेरी हैप्पी टू बी हियर और आई एम थैंकफुल टू you that you have invited me here. I'm seeing the such a beautiful painting ma'am has made. I can say ki koi bhi artist uski imagination ko canvas pe le aate hai aur ye bahut tough job hai kyunki meri field different hai lekin meri field mein bhi hum log bhi agar we are working in the dust and garbage bhi hum log usme bhi diamond nikal lete hain aise god gifted हमारे पास आर्टिस्ट हैं सब जानते हैं कि हमारे यहाँ भी बहुत बड़ी 10 दिन हमारे यहाँ आर्ट कॉम्पिटिशन चला था तो उसमें काफी लोगों ने पार्टिसिपेट किया था इतने जो हमारे इनमेट्स हैं वो
इतने ब्रिलियंट है, अगर उनको थोड़ा सा एक्सपोज पॉजिटिव साइड पर दे दिया जाए तो बहुत कुछ बना सकते हैं। क्योंकि हम लोग बड़े लकी होते हैं कि अगर हम आर्टिस्ट की कोई इमेजिनेशन कोई कहीं पहुंच के हमको जगह को दिखा दे कैंपस पे, तो वी आर वेरी वेरी लकी। तो आई वुड लाइक टू थैंक एवरीबडी कि और ये आर्ट गैलरी इतनी अच्छी आर्ट, और मैं रियली मैं आई इनवाइट माय ऑल द कोलीग्स एंड फ्रेंड्स फॉर टू सी दिस एग्जीबिशन। थैंक यू, थैंक यू। इस कोरोना काल में बहुत सारे लोग कोरोना काल में ये सब रंगों की जरूरत बहुत है, और इस तरह की आकृतियों की जरूरत बहुत है। मैं मार्च 20 के बाद मार्च 20 तो exactly, और सृजनात्मक जो वृत्ति है, सबकी सृजनात्मक वृत्ति अंदर से जो निकल के उभर के आती है और हमारे सामने। मैम एक चीज मुझे पता नहीं बार बार लगती है, आप खुद भी देखें, आप अपने हार्ट और सोल को आर्ट से जुड़े हैं, आपकी फॉर्म दूसरी तरह का है। मुझे सुनिए, मैं भी पेंटिंग करती हूँ, लेकिन आप सुनिए तो मेरी पेंटिंग, मेरा स्पेस जो है ना, मेरा कैनवास है, बॉडी मेरा पेंट ब्रश है, और मैं आकृतियां खींचती हूँ अपनी बॉडी से, और हम अपने रसों से, भावनाओं से, इमोशन से। मुझे ऐसा प्रदीप जी, मुझे ऐसा लगता है कि अगर सब दिल और दिमाग से आर्टिस्ट हो जाए तो शायद क्राइम खत्म हो जाएगा, है ना? तो अच्छी बात है, दिमाग से हमारा काम हो जाएगा, कई एडवोकेट भूखे बन जाएंगे। बच्चों को शुरू से आप अगर इस क्रिएटिव में डालेंगे ना, वो दिल और दिमाग में वैसे ही होता चलेगा, एक्चुअली ड्राइंग की तरफ कम जाएंगे, पर इस क्रिएटिव की तरफ ज्यादा जाएंगे, तो हार्ट भी उनका फ्यूज होगा, माइंड भी उनका फ्यूज होगा। मैम जब से लॉकडाउन के दायरे में हम लोग आए ना, तो अपने इंडिया का बाहर के आर्टिस्ट भी मैक्सिमम फोन करते हैं, विजय सर कब दिल्ली बुला रहे हो, कब बॉम्बे चल रहे हैं हम लोग, कब कैसे, क्योंकि हम लोग मूव बहुत ज्यादा ट्रैवल में रहते हैं, मतलब आप ये देखना 2 साल से हम लोग पैक्ड हैं सर, बिना सजा के सजा काटे हम लोग। हाँ, और टूरिंग मतलब अब ये देखो बात ही मैम, आपका लास्ट टाइम नहीं है, आपका लॉकडाउन से फर्स्ट लास्ट शो अहमदाबाद, नहीं अहमदाबाद उसके पहले हैदराबाद, जस्ट बिफोर द लॉकडाउन, फिर लॉकडाउन, फिर पोस्टपोन, डेट पोस्टपोन 3-4 times आप आजकल तो खैर स्कूल एजुकेशन भी हो गई, इतनी चीज दिखाते हैं बच्चे को, किस चीज को बार बार पकड़ना है ताकि उस तरफ बच्चे का फोकस हो जाए, तो ये जो आर्ट है इसमें तो हम लोग मतलब इसमें इतना ज्यादा जितना जाओ तक कम है, ये फील्ड ऐसी है। यस यस, और हम तो ये कहते हैं कि मतलब किसी भी कंट्री की किसी भी जगह को अगर आईना है तो ये आर्ट है। यस यस, बिल्कुल। क्या सोसाइटी में चल रहा है आर्ट के जरिए हम देख सकते हैं। यस yes. और साहित्य के सृजन जी, क्योंकि और हमारे यहाँ हमारे शास्त्रों ने तो लिखा है साहित्य संगीत कला विहीना साक्षात पशु उच्च विषाण। यस, God bless you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, sir. Thank you. And we'd like to say a special thank you to Anjana ji. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you so much.
Thank you.